ग्रीडी डॉग, लालची कुत्ता। ये कहानी एक गांव के कुत्ते की है जो एक दिन भूख की वजह से बहुत परेशान था और खाने की तलाश में इधर उधर घूम रहा था, मगर उसे कुछ ना मिल सका। एक जगह जाकर उसे एक कसाई की दुकान नज़र आई। वो वहाँ पे चला गया इस उम्मीद से कि कसाई उसे कुछ खाने के लिए दे देगा। काफ़ी देर तक जब कुत्ता वहाँ से नहीं गया तो कसाई को उस पर तरस आ गया। कसाई ने उसे एक हड्डी का टुकड़ा दिया। कुत्ता इस पर बहुत खुश हुआ। उसने वो टुकड़ा उठाया और वहाँ से चला गया। उसने रास्ते में सोचा कि वो इस हड्डी को आराम से जंगल में जाकर खाएगा। जंगल तक पहुंचने के लिए नदी को पार करना ज़रूरी था। नदी के पुल पर पहुंचकर उसने अपना अक्स पानी में देखा, जिस पर उसे लगा कि एक और कुत्ता हड्डी लिए खड़ा है। जिस पर उसने सोचा कि अगर दूसरी हड्डी भी उसे मिल जाए तो कितना मज़ा आ जाए। दूसरी हड्डी लेने के लिए जब उसने मुंह खोला तो पहले वाली हड्डी भी पानी में गिर गई और यूं लालची कुत्ते ने अपनी हड्डी भी खो दी। हड्डी खोने का इसे बहुत दुख हुआ, लेकिन इस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। इस कहानी से सबक मिलता है कि लालच बुरी बला है। ग्रीड इज अ बैड कॉल।